इंडिया में क्लाइमेट क्राइसिस का खुलासा, कैसे साल 2024 में बाढ़ तबाही मचा रही है। इस साल बहुत बड़े बाढ़ ने इंडिया के कई हिस्सों को तबाह कर दिया है। इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है, जो भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी देता है। ये बाढ़ सिर्फ खराब मौसम नहीं है, ये एक बहुत बड़ी समस्या का संकेत है, क्लाइमेट चेंज। वैज्ञानिकों का कहना है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से बाढ़ जैसी भयानक मौसमी घटनाएं ज्यादा बार और तेजी से हो रही हैं। औसत तापमान में थोड़ी सी भी बढ़ोतरी से मौसम के पैटर्न में भारी बदलाव आ सकते हैं। उदाहरण के लिए, बहुत तेज बारिश की वजह से हिमालय में ज्यादा अचानक बाढ़ और भूस्खलन देखने को मिल रहे हैं। दिल्ली की स्थिति बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर और आपदा प्रबंधन की तत्काल आवश्यकता को उजागर करती है। इस संकट से निपटने के लिए राजनीतिक दल जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन यह स्पष्ट है कि एक दीर्घकालिक समाधान की आवश्यकता